तो हेलो दोस्तों, ये है Realme 11X 5G मोबाइल। दोस्तों इसका प्रॉब्लम आया है ऑटोमेटिक रीस्टार्ट दोस्तों। तो इसको हम आज रिपेयर करेंगे। तो चलो दोस्तों देखो इसे हम कैसे सर्विस करते हैं। ये काम करना बंद हो जाता है, इसलिए इसे हम रिमूव करेंगे। रिमूव दोस्तों इसको बिल्कुल आयरन से ही करना है। एसएमडी की हीट नहीं मारे यहाँ पे, एसएमडी से प्रॉब्लम आ सकता है। ये हमने लिया है जंपर वायर से इसे हम पहले जंपर करेंगे, इसे सोल्ड करेंगे सही से। फिर हम इसके जंपर करेंगे। जंपर करने के बाद फिर देखते हैं दोस्तों, ये जो जंपर वायर है बिल्कुल बारीकी तरीके से जंपर लगाना है। मिनी आयरन ले लेना है आपको। मिनी आयरन की सहायता से आप लगा सकते हैं इसे, इससे कोई दिक्कत नहीं है। तो फाइनली दोस्तों हमने लगा दिया है जंपर। ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल क्लीन करके लगाया है हमने जंपर। शॉर्ट नहीं होने देना है। ये जंपर लगने के बाद पूरा क्लीन से हमारा बैटरी सेफ्टी रहेगा, अच्छा रहेगा। अब हम ये टेप ले लेते हैं, टेप लगा देते हैं। फाइनली दोस्तों हमारा बैटरी रेडी हो गया है। अब हम बैटरी को डालेंगे।